इस वीडियो में दिखाए गए ज़्यादातर प्रॉब्लम्स मैंने खुद फेस किए हैं और वो स्टेप्स बताए हैं जो मुझे उस वक्त लेने चाहिए थे। यहाँ पे बेटिंग और आरएसी वाले बैठे हुए हैं, उसको छोड़ के आपको जनरल वाले को कैसे दे दिया? कितने रुपए दिए तो बता दो भैया, कितने रुपए दिए? 500 रुपये। 500 रुपये 500 रुपए दिए आपने? आरएससी टिकट वाले पर्सन को सीट तभी एलोकेट किया जाएगा जब कोई सीट खाली होगा। अगर सीट खाली होते हुए भी वह सीट आरएससी वाले को ना दिया जाए और किसी थर्ड पर्सन को दिया जाए, तब उस केस में आरएससी वाला पर्सन उस टीटीई के अगेंस्ट कंप्लेंट दर्ज कर सकता है। आरएससी लिस्ट के बाद वेटिंग लिस्ट वाले पर्सन का टिकट कंफर्म किया जाएगा। ट्रेन मिस हो चुका है तो आप स्टेशन मास्टर से पहले संपर्क करें और उनसे पूछें नेक्स्ट स्टेशन कितनी दूरी पे है और कितना समय लगेगा उस ट्रेन को वहाँ पहुँचने में, ताकि आप टाइम से पहले वहाँ पहुँच सकें। अगर आप टाइम से वहाँ पहले पहुँच जाते हैं तो आपको वह सीट दे दिया जाएगा, अदरवाइज़ वह सीट किसी और को एलोकेट कर दिया जाएगा। 1 घंटे बाद या 2 स्टेशन पार करने के बाद वह सीट किसी और को दे दिया जाता है, डिपेंड करता है डिस्टेंस पर। अगर आप समय के बाद वहाँ पहुँचते हैं तो आपको कोई और सीट दिया जाएगा आरएससी लिस्ट से पहले। आप चाहें तो ट्रेन छूटने के बाद उस टिकट का 50% कैश वापस ले सकते हैं, लेकिन आपको 3 घंटे के अंदर अंदर ही टीडीआर फाइल सबमिट करना होगा। टिकट खो जाने पर आप चीफ रिजर्वेशन सुपरवाइज़र से मिलें, वह आपको एक डुप्लीकेट टिकट बनाकर देंगे। उसके लिए आपको कोई भी फीस नहीं देना होगा, सिर्फ आपको प्रोसेसिंग फ़ीस देना होगा। ध्यान रखें, डुप्लीकेट टिकट आप कैंसिल नहीं कर सकते हैं। ओरिजिनल टिकट मिलने के बाद आप डुप्लीकेट टिकट वापस देकर आप प्रोसेसिंग फ़ीस भी वापस ले सकते हैं। आईडी प्रूफ खो जाने पर आप तुरंत ही स्टेशन मैनेजर या फिर स्टेशन सुपरिटेंडेंट से मिलें और एक डुप्लीकेट आईडी प्रूफ बनवा लें। अदरवाइज़ अगर आप ट्रेन में बिना आईडी प्रूफ के सफ़र कर रहे हैं तो आपका टिकट इनवैलिड होगा और आपको फ़ाइन के साथ साथ आपको एक नया टिकट भी बनवाना पड़ेगा। इम्पोर्टेंट जानकारी, लिंक्स और हेल्पलाइन नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आप हमें अपना प्रॉब्लम कमेंट कर बता सकते हैं। आपका यात्रा मंगलमय हो।